Hello friends, good morning. How are you all? I hope you all are fine and doing well. Today in this video we are going to discuss standard 6 social studies and video number 2 of chapter number 5, that is in search of peace, matlab shanti, Buddha and Mahavir. So in the previous video we have already discussed about all the things in detail about Gautam Buddha, that the original name of Gautam Buddha was Siddharth and father's name was Suddhodan, mother's name was we have already discussed about Maya Devi, then after the death of Maya Devi we have Gautami Mahaprajapati and her wife name was Yashodhara, and they had one boy and the name of that boy was Rahul. Okay, so we have already discussed about that thing, then the principles, then Ashtanga Marg and all that thing. Now today in this video we are going to learn about Mahavir Swami. So Mahavir Swami is connected with the Jainism. So let's check. So Jainism also had an important place in Indian society like Buddhism. You know very well that in Buddhism we have reputed place in Indian society. So with Buddhism, Jainism has also important place. There were total 24 Tirthankars in Jainism. So that is also very important. Now what is Tirthankar? Tirthankars मतलब जो saint हुए उन लोगों ने, जिसने अपना जो religion है उसको आगे बढ़ाया, लोगों को समझ दी कि क्या है क्या नहीं. So total how many Tirthankars are there in Jainism? To 24. यहाँ से भी question हो सकता है that there are total blank Tirthankars in Jainism. So 24 Tirthankars are there in Jainism. Agams are the main source of knowing about Jainism. We have discussed in Lord Buddha that we have Jatak Katha. Okay, Jatak Katha, as well as we have total Tripitak. Okay, so with the help of that we get the information about Buddhism. But here in Jainism, if we want to get the information, so the main source is Agam. Okay, so the Agams are the main source of knowing about Jainism. According to these texts, the first Tirthankara of Jainism was Rishabdev or Adinath. Again, it's very important that according to the book or these texts, means which? So Agams. So who was the first Tirthankar of Jainism? So the first Tirthankar of Jainism was Rishabdev, and he was also known as Adinath. So first Tirthankar you have to remember Rishabdev and Adinath. Then directly you have to remember 23rd Tirthankar. So 23rd Tirthankar was Pashvanath. So again it's very important, 23rd Tirthankar was Pashvanath. Pashvanath was the son of King Aswasen of Kashi. So ye Pashvanath kon the? तो सन थे किसके, तो किंग अश्वसेन जो थे काशी में उसके सन थे. ही लेफ्ट होम एट द एज ऑफ 30 एंड बिकम अ हर्मिट एंड पर्च्ड जैनिज्म. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन बुद्धिज्म आल्सो कि 13 ईयर की एज में वो जो सिद्धार्थ है वो जो होम है उसको लीव करके जाते हैं. सेम हियर आल्सो जो पार्श्वनाथ है हु वॉज कंसिडर्ड एज 23rd तीर्थंकरा ऑफ जैनिज्म, तो वो क्या करते हैं 30 एज में क्या करते हैं, बिकेम हर्मिट मतलब सेंट बन जाते हैं, एंड पर्च्ड करना मतलब बोध देना फॉर जैनिज्म, जैनिज्म के लिए वो पर्च्ड करना स्टार्ट करते हैं. ही ऑपोज्ड वैदिक रिलीजन एंड रिचुअल्स एंड कास्ट सिस्टम. अगेन वी हैव डिस्कस इन लॉर्ड बुद्धा कि उन्होंने जो कास्ट सिस्टम थी कौन कौन सी थी, तो 4 कास्ट सिस्टम और वर्ण प्रथा वॉज देयर. सो 4 वर्ण कौन कौन से थे, सो दे वी हैव टोटल लाइक 4 वर्ण जो थे वो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य एंड शूद्र. तो यहाँ पे भी वो वैदिक रिलीजन था उसको अपोज किया, रिचुअल्स मतलब जो ट्रेडिशन फॉलो होते थे उनको भी मतलब अपोज किया, एंड जो कास्ट सिस्टम थी कि अपर क्लास लोअर क्लास लाइक दैट, सो ही ऑल्सो अपोज दैट थिंग. ही गेव द प्रीचिंग ऑफ ट्रूथ नॉन वायलेंस अस्ते एंड नॉन पजेसिवनेस. अस्ते मतलब टू स्पीक ट्रूथ, ओके, एंड नॉन पजेसिवनेस. सो वॉट इज पजेसिवनेस, मतलब नॉट वॉन्टिंग टू शेयर समथिंग. ऐसी चीज़ें जो हमें शेयर करने की ज़रूरत नहीं है, इन दैट स्पेशल वी विल गोइंग टू डिस्कस इन दिस वीडियो कि चोरी करना लूट करना वो सारी चीज़ों को भी उन्होंने क्या बोला, नो.
After him, Mahavir Swami was the 24th and last Tirthankar we will learn about him. So 24th and last Tirthankar was Mahavir Swami. So it's very important. Okay, we have already discussed that total there are 24 Tirthankars. So usme aapko yaad rakhne hai first Tirthankar. So we have already discussed about first Tirthankar. So Rishabhdev or we can call Adinath. Then 23rd was Pashvanath and 24th and last Tirthankar was Mahavir Swami. Now let's take the information about Mahavir Swami. Mahavir Swami early life. So Mahavir Swami was born in Gentra Kshatriya dynasty of Kungagram Republic of Vajji Union. So जो क्षत्रिय dynasty में उनका born हुआ है कहाँ पे? So Kungagram जो republic था कौन से state का? Vajji Union का republic था, वहाँ पे उनका क्या होता है? Born होता है. So you have to remember Kungagram. His childhood name was Vardhman. ये भी आपको याद रखना है, childhood name Vardhman. And after becoming a monk, we can saint or hermit, उनका जो name है वो change होके Mahavir Swami हुआ. His father Siddharth was the king of republic. तो father का name क्या था? So Siddharth था. And he was the king of the particular republic of Kungagram. Mahavir Swami's mother's name was Trishala Devi. And sometimes in some of the book, Trishula Devi is also considered, so you have to remember. His elder brother's name was Nandivardhan. Like Gautam Buddha, Mahavir Swami also was also a prince, thus he acquired knowledge of many arts. So wo bhi prince the. So jaise Gautam Buddha ko so many art ka knowledge tha, waise unko bhi, matlab Gautam Buddha ko bhi tha. To aapko kya yaad rakhna hai ki original name tha wo kya tha? Vardhman, father's name Siddharth, mother's name Trishala Devi or Trishula Devi, elder brother's name Nandivardhan. Okay, he was married to a princess Yasoda. Yasoda jo hai wo ek princess ke sath unke marriage hote hai. And his daughter's name was Priyadarshini. So that is also important ki daughter ka name kya hai? Priyadarshini. Now leaving home and sadhana, jaise humne Lord Buddha mein dekha tha ki leaving home aur sadhana kaise ki, so same thing here also. He left home at the age of 13 years in search of knowledge. Knowledge matlab yahan pe hume yaad rakhna hai deep knowledge. So at the age of 30 only he left his home. He lived like a bhikshuk, means beggar, and did a harsh penance of 12 years. Matlab 12 years tak bahut zyada kasht unko hote hai, bahut zyada problems unko hote hai, aur wo kya ban jate hai? Bhikshuk matlab beggar ban jate hai. Aapko pata hoga ki jab saint bante hai to like we have to live the life as a bhikshuk, means beggar. Okay, so he lived like 12 years. Okay, 12 years he suffered a lot and then he became bhikshuk or beggar. On the bank of river Rijupalika, he attained highest knowledge, that is Kevalya Gyan. So that is also very important, river bank of Rijupalika. Okay, he attained the highest knowledge, that is Keval Gyan. Matlab jo deep knowledge hai, actual knowledge, wo kahan pe mila? To Rijupalika river hai, wo river bank ke upar jo highest knowledge hai, that is Keval Gyan, wo unko mila. He conquered, matlab leave karna, his mind and senses, and he called Jeev. Jo bhi desires thi, jo wishes thi, wo sari leave kar di, and he was called Jeev. Such great mighty Vardhman came to known as Mahavir, and after getting the knowledge of Keval Gyan, he was known as Mahavir. Then purchings, matlab kon kon se religious, matlab kaise updesh diye, that like Buddh, Mahavir Swami too believe that the world is full of fear and sorrows. We have already discussed in Lord Buddha that his life and even the world is full of fear and sorrows. The world is full of fear, matlab bahut sare problems hai, and even full of sorrow, matlab bahut sare dukh hai, pain hai, all the things. He rejected God's existence. We have already discussed in Lord Buddha also ki unhone bola tha ki God and soul, it's not applicable. To unhone kisko matlab important diya? Deed ko. So here also he rejected God's existence.
गॉड का जो एग्जिस्टेंस मतलब हयाती प्रेजेंस है उसको उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया. हिज टीचिंग आर नोन एज द डॉक्ट्रिन ऑफ तीर्थंकरा. नाउ व्हाट इज डॉक्ट्रिन? डॉक्ट्रिन मतलब सेट ऑफ बिलीफ मतलब प्रिंसिपल्स. ओके, जो मत है वो तो उनके कौन से है? तो त्रिरत्न. ओके, त्रिरत्न जो प्रिंसिपल है वो किसके है? तो भगवान बुद्ध के. एंड आपको याद रखने के जो अस्तेय है वो किसके है? बुद्धा के. तो हिज टीचिंग्स आर नोन एज डॉक्ट्रिन ऑफ त्रिरत्न. त्रि मतलब थ्री एंड रत्न मतलब जिसको हम लाइक वी आर कंसिडरिंग एज पर्ल. ओके, वो ही पर्ज्ड फॉर फॉलोइंग फाइव वोव्स. नाउ व्हाट इज वोव्स? वोव्स मतलब प्रतिज्ञा प्रॉमिस. वो कौन से प्रतिज्ञा प्रॉमिस और व्रत में मानते थे? दैट वी विल गोइंग टू डिस्कस. सो फर्स्ट वन दैट इज वायलेंस सॉरी नॉन वायलेंस. सो महावीर स्वामी बिलीव दैट द वायलेंस इज वन ऑफ द बिगेस्ट एविल ऑफ ह्यूमन सोसाइटी. डेफिनेटली वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन बुद्धा दैट ड्यूरिंग दैट टाइम पीपल यूज टू सेक्रीफाइस एंड गिव द लाइव्स ऑफ द एनिमल्स. ओके, इन यज्ञ तो उन्होंने भी जो एविल ह्यूमन जो है वायलेंस वो स्टॉप करने के लिए कहा. देर शुड नॉट बी अ वायलेंस ऑफ एनी काइंड. तो कोई भी प्रकार की वायलेंस नहीं होनी चाहिए. इवन द स्मॉलेस्ट क्रिएचर हैड द राइट टू लिव. सपोज वेरी स्मॉल एंट इज देयर तो डेफिनेटली एंट हैज़ द राइट टू लिव. तो हम लोग मस्ती मजाक में भी एंट को भी नहीं मारेंगे. दैट इज ऑल्सो वन काइंड ऑफ वायलेंस. इवन मेंटल वायलेंस शुड नॉट बी डन. मेंटली भी टॉर्चर करना दैट इज ऑल्सो वन काइंड ऑफ वायलेंस. तो वो भी अलाउड नहीं है. प्रोटेक्टिंग एनिमल इज द रियल ड्यूटी ऑफ ह्यूमन बींग. सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन लॉर्ड बुद्धा कि मेन जो हमारा डीड है वो क्या है. सो प्रोटेक्टिंग एनिमल्स दैट इज द रियल ड्यूटी ऑफ ह्यूमन बींग्स. देन कम्स ट्रूथ. सो वी शुड नेवर स्पीक लाइज मतलब कभी भी हमें झूठ बोलना चाहिए नहीं. वी शुड नॉट स्पीक विदाउट थिंकिंग एंड अंडरस्टैंडिंग. दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. विदाउट थिंकिंग एंड विदाउट अंडरस्टैंडिंग डोंट से अ सिंगल वर्ड. बिकॉज ऐसे हम बोलते हैं ना कि जैसे जो वो से हम लोग एरो छोड़ते हैं वो और जो वर्ड्स हम बोलते हैं वो कभी भी फिर से रिटर्न नहीं आते हैं. सो वी शुड नॉट स्पीक विदाउट थिंकिंग एंड अंडरस्टैंडिंग. कभी भी सोचे बिना और समझे बिना कुछ भी बोलना नहीं है. वी शुड ऑब्टेन एब्स्ट्रेन एंगर टू फॉलो द ट्रूथ. और क्या करना है कि जो एंगर है उसको लीव करना है टू फॉलो द ट्रूथ. अगर हमें सच का सामना करना है तो जो एंगर है उसको क्या करना पड़ेगा? लीव करना पड़ेगा. द ट्रूथ शुड ऑलवेज बी फॉलोड इन एवरी सिचुएशन एंड ईच एंड एवरी सिचुएशन वी हैव टू फॉलो ट्रूथ. ऐसा नहीं है कि जहाँ पे हमें प्रॉफिट होता है और हमें लाई बोलने की ज़रूरत है देन वी विल स्पीक लाई. नो, इन ईच एंड एवरी फ्रेज ऑफ अवर लाइफ वी हैव टू कंपल्सरी स्पीक द ट्रूथ. ओके, देन द थर्ड प्रिंसिपल दैट इज अस्तेय. सो थ्रेफ्ट इज द बिगेस्ट एविल. थ्रेफ्ट करना मतलब चोरी करना वो सबसे बड़ा एविल है, खराब वर्क है. वी शुड नॉट टेक एनीबडीज थिंग विदाउट हीज और हर परमिशन. एज अ फ्रेंड वी आर टेकिंग द थिंग्स. ओके, बॉल पेन एंड इरेजर एंड शार्पनर एंड मोबाइल एंड ऑल दैट थिंग बट विदाउट टेकिंग द परमिशन ऑफ एनीबडी नेवर टेक द थिंग. एंटरिंग एनीबडीज हाउस विदाउट परमिशन इट्स ऑल्सो लाइक स्टीलिंग. सी इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू टेक विदाउट टेकिंग परमिशन यू एंटर इन एनीबडीज होम और हाउस. सो दैट इज ऑल्सो वन काइंड ऑफ स्टीलिंग मतलब चोरी करना है. By saying so, he tried to keep the society of that time away from stealing. और वो क्या किया उन्होंने कि वो कह के जो वो टाइम की सोसाइटी थी उसको चोरी से और ये सारी चीज़ों से दूर रखा. Then non-possessiveness, that is अपरिग्रह मतलब जितना चाहिए उतना लेना, ज़्यादा और ख़राब कुछ भी लेना नहीं है. That is non-possessiveness. Men should not store foods, possessions, ornaments, clothings beyond their requirements. It's very important. रिक्वायर्ड है उतना ही हमें स्टोर करके रखना है. बट वॉट वी आर डूइंग पूरे ईयर का हम लोग ग्रेन भरते हैं, ऑयल भरते हैं, जो भी मरी मसाला स्पाइसिस है वो ऑल द थिंग्स. देन सेम विथ ऑर्नामेंट्स एंड क्लोथिंग एंड ऑल दैट थिंग. बट वॉट ही सेड दैट रिक्वायर्ड है उतना ही हमें स्टोर करके रखना है. कीपिंग द थिंग्स एज पर रिक्वायरमेंट रिड्यूस इज कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रिंक्ट इन अ पर्सन एंड थिंग्स लाइक ग्रेन. Grains reach up to the poor people. What happened? What he said कि अगर हम लोग जितना ज़रूरत है उतना मतलब naturally, instinct मतलब naturally जितनी ज़रूरत है उतना ही रखेंगे तो grain वो सब जो है वो poor people तक भी reach होगा मतलब उन लोगों को भी मिलेगा. This was his important message and it was very important message given by Mahavir Swami.
कि जितना चाहिए उतना ही लेना है, 5 चॉकलेट की जरूरत है तो 5 ही लेनी है, 10 लेनी नहीं है, लाइक दैट। देन कम ब्रह्मचर्य। सो ही स्पेशली टोल्ड जैन मॉन्क्स एंड नन्स टू ऑब्जर्व कैरिबसी, मतलब ब्रह्मचर्य का फॉलो करना, मतलब एक बार घर से निकल गए तो फिर से आप लोग घर पे जा नहीं सकते, मीन्स यू हैव टू लीव द लाइफ लाइक अ सेंट। द त्रिरत्न मीन्स रत्नात्रय, डॉक्ट्रिन मीन्स सम्यक विजन, सम्यक नॉलेज एंड सम्यक बिहेवियर। हमने देखा त्रिरत्न मतलब रत्नात्रय, त्रय मतलब थ्री, तो वो कौन कौन से डॉक्ट्रिन मतलब प्रिंसिपल्स है, तो सम्यक विजन, सम्यक मतलब ट्रू, अच्छा देखना, सम्यक नॉलेज, पूरा अच्छा जो नॉलेज है वो, एंड बिहेवियर, वो जो है इट इज़ इंक्लूडेड इन रत्नात्रय। देन महावीर स्वामी एज अ ग्रेट रिफॉर्मिस्ट, मतलब एक जबरदस्त जिसको हम बोले कि जो रिफॉर्म करना मतलब चेंज करना वो, सो महावीर स्वामी ऑपोज रिचुअल्स एंड सेक्रीफाइस। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस कि जो ट्रेडिशन रॉन्ग थे वो एंड सेक्रीफाइस जो था उन्होंने स्टॉप किया। ही रिजेक्टेड प्रेजेंस ऑफ गॉड, सेम विथ वी हैव डिस्कस इन बुद्धा कि गॉड का प्रेजेंस है ही नहीं, ऐसा उन्होंने एक्सेप्ट किया। ही कंडेम्ड एनिमल सेक्रीफाइस इन द यज्ञ, कंडेम्ड करना मतलब पनिशमेंट, जो हम लोग एज अ बलि जिसको हम बोलते हैं वो हम यज्ञ में एनिमल्स को देते थे, वो भी उन्होंने क्या किया, स्टॉप किया। ही सेड दैट द वुमन शुड बी गिवन इक्वल राइट्स, सो ही सेम विद बुद्धा एंड महावीर स्वामी, इक्वल राइट्स विल बी गिवन टू वुमन। लाइक बुद्धा ही टू पर्च्ड इन अ पीपल्स लैंग्वेज लाइक प्राकृत एंड अर्ध मगध, अर्ध मगधी जो लैंग्वेज है, प्राकृत बेसिकली इट इज़ लाइक संस्कृत लैंग्वेज, तो जो बेसिक लैंग्वेज थी वो टाइम की संस्कृत एंड अर्ध मगधी, वो दोनों लैंग्वेज में उन्होंने क्या किया, बोध उपदेश दिया। विथ हिज सिंपल एंड ईजी टीचिंग ही चेंज्ड पीपल लाइव्स, सो जो टीचिंग थी दैट वॉज वेरी ईजी एंड ही ईजिली चेंज द लाइव्स ऑफ द पीपल। नाउ निर्वाण, सो ही डाइड इन पावापुरी एट द एज ऑफ 72, सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू हैव टू रिमेंबर। इन दिस वे अबाउट 2500 ईयर्स अगो पीपल गॉट न्यू आइडियाज, सो इट इज़ ऑफ 2500 ईयर्स अगो, यू कैन इमेजिन, सो एट दैट टाइम ऑल्सो पीपल गॉट द न्यू आइडियाज। रिलीजियस रिचुअल्स एंड डिफाइलमेंट वर रिमूव्ड, वॉट इज डिफाइलमेंट, डिफाइलमेंट मतलब एविल एंड बैड, जो बैड थिंग्स है वो उन लोगों ने अपने ही प्रीचिंग से क्या किया, रिमूव कर दिया। पीपल बिकेम हिज फॉलोवर्स इन अ लार्ज नंबर, डेफिनेटली वो एकदम हम बोले कि महान पर्सन थे, ओके ग्रेट पर्सन, तो उनके फॉलोअर्स भी बहुत सारे थे। बोथ प्रीचर्स ऑब्लिंग पीपल टू एडॉप्ट द पाथ ऑफ पीस एंड वर्च्यू, और दोनों ने क्या सलाह दी कि पाथ ऑफ पीस मतलब शांति और वर्च्यू मतलब जो गुड डीड्स है वो फॉलो करने की दोनों ने क्या दी है, हमें सलाह दी है। दिस दे प्रमोटेड द वर्च्यू इन द सोसाइटी, और वैसे करके उन्होंने गुड डीड्स है वो सोसाइटी में क्या किए, स्प्रेड किए। सो दिस इज द चैप्टर एंड वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड बुद्धा एंड लॉर्ड महावीर इन डिटेल, सो यू हैव टू रिमेंबर प्रॉपरली एंड सो मेनी न्यू वर्ड्स आर देयर हियर इन दिस चैप्टर, सो वॉच द वीडियो प्रॉपरली, राइट द मीनिंग्स विद द पेंसिल और वॉट एवर यू वॉन्ट टू राइट इन द नोटबुक, सो इन द टेक्स्ट बुक, सो इट इज़ वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। I hope it is clear to you, and if you like the video then like it, share with your other friends, and thank you for watching the video. Have a nice day.